एक गरीब पिल्ला, एक छोटा सा मासूम पिल्ला ट्रेन में सफ़र कर रहा था, पर उसके पास टिकट नहीं था। बेरहम टीसी आया और उसने बिना दया दिखाए उस पिल्ले को चलती ट्रेन से बाहर फेंक दिया। दुनिया का मजाक। ट्रेन में बैठे दूसरे अमीर कुत्तों ने उसकी लाचारी पर खूब मजाक उड़ाया। अकेलापन और हार। रेल की पटरियों पर वो अकेला रह गया, पर उसने हार मानने से इनकार कर दिया। मदद मांगने के बजाय उसने मेहनत करने का फैसला किया। उसने पौधों को पानी दिया, गाड़ियां साफ की और भारी बोझ उठाकर काम किया। उसकी मेहनत देखकर मालिक ने उसे उसकी पगार दी। अब उसके पास खुद के कमाए पैसे थे। वो फिर स्टेशन गया और उसने गर्व से अपनी मेहनत की कमाई से टिकट खरीदा। आज वही पिल्ला शान से ट्रेन में बैठा था, क्योंकि उसने अपनी किस्मत खुद बदली थी।